नमस्कार दोस्तों, ये है बायो कॉम्बिनेशन नंबर 6 कफ कोल्ड कैटरा। सर्दी, खांसी, जुकाम, रनिंग नोज़ या फिर छींकें आ रही हों, उसमें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। गले में खराश हो तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका जो डोज़ रहेगा 4-4 गोली दिन में 4 बार खाने के आधा घंटा पहले। यदि सर्दी, खांसी, जुकाम के साथ आपको बुखार की भी शिकायत है तो आप इसके साथ ये बायो कॉम्बिनेशन नंबर 11, इसका भी सेम डोज़ रहेगा 4-4 गोली दिन में 4 बार खाने के आधा घंटा बाद। इन दोनों का आप सेवन करें और सर्दी, खांसी, जुकाम से छुटकारा पाएँ। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें। धन्यवाद।